दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज हम आपसे दिखा रहे हैं कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन की मैन्युफैक्चरिंग। दोस्तों यहाँ देखेंगे तो ये मैन्युफैक्चरिंग से पूरी हमारी ये 4 व्हीलर जिसमें टायर लगे हैं, ये मशीन हमारी यहाँ पे रेडी हुई है। अभी से पेंट का कोई काम नहीं हुआ, बाकी अभी इसमें लिफ्ट वाली हमारी तार लगनी है, इंजन लगना, अभी हर एक चीज़ में लगनी है। उसके बाद ये कंप्लीट होगी तो तब इसको पेंट शॉप जो होती है हमारी पेंट वर्कशॉप, उसमें जाएगी मशीन ये, और उसके बाद ये पेंट होगी। बाकी दोस्तों अगर आपको कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन लेनी है दोस्तों, ये देखो प्रोडक्शन में ऐसी बहुत सारी मशीनें लगी हुई हैं। अगर मैं नज़ारा दिखाऊं थोड़ा अगर आगे का, तो आप देखोगे तो पीछे तक पूरी कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीनें लगी हैं। दोस्तों अगर आपको भी यह मशीन लेनी है, मोहन मिश्रा मल्टीट्रेड प्राइवेट लिमिटेड पे आएंगे दोस्तों, ये मशीन आप अपनी बना सकते हैं। बाकी दोस्तों इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।